अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी ढाका चिकन कढ़ाई की। आप लोगों ने इसको ज़रूर ट्राई करना, मुझे ज़रूर बताने कि आपकी कैसी बनी। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब टू माई चैनल और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को। सबसे पहले हमने लेना है 1/4 कप कुकिंग ऑयल का। उसके बाद 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लेना है। अदरक लहसुन की पेस्ट को हमने फ्राई करना है, जस्ट इसको ब्राउन नहीं करना, फ्राई करना है। अच्छी तरह फ्राई हो जाएगा तो हमने इसके अंदर डालना है 1 किलो चिकन। अब 1 किलो चिकन को हमने तेज़ आंच पे फ्राई करना है, क्योंकि चिकन डालने से जो ऑयल का टेम्परेचर है वो एकदम कम होता है। अगर हम थोड़ी ही आंच पे इसको फ्राई करेंगे तो चिकन अच्छी तरह से नहीं होगा फ्राई, इसलिए हमने तेज़ आंच रखनी है इसको फ्राई करते वक्त। अच्छा जी, जो टमाटर और प्याज है वो इस तरह कट करने हैं। टमाटर लिए हैं 4, उसकी स्किन नहीं उतारी है। जो कटे अब जो है हमारा फ्राई हो गया चिकन, तो इसके बाद हम जो है टमाटर इसके अंदर डालेंगे और इस तरह आप लोगों ने रखने हैं। अंदर वाली कटी हुई साइड अंदर की तरफ रखनी है। फिर जो है हम थोड़ा सा पानी डाल के इसको ढक देंगे और 5 से 6 मिनट के बाद जो है हमारे टमाटर थोड़ा गल जाएंगे तो हम इसकी स्किन को उतार देंगे। अच्छा जी, हमने 2 दरमियानी प्याज ले ली हैं, 5 से 6 मिर्चें लेनी है और धनिया लेना है। मिर्चों को कैसे काट लेना है कि दरमियान से कट कर लेना है, और थोड़ी सी मिर्चें अभी, थोड़ी सी मिर्चें और धनिया अभी, और हाफ़ जो है हम बाद में डालेंगे। प्याज हमने 2 दरमियानी प्याज ली हैं, वो हमने इसका सारा ऐड कर दिया है, लेकिन जो मिर्चें और धनिया है वो हमने हाफ़ अभी ऐड किया है, हाफ़ एंड पे ऐड करेंगे। जब ये सारी चीज़ें अच्छी तरह गल जाएंगी तो जो है हमने इसके अंदर मसाला जार ऐड करने हैं। मसाला जार में हमारे पास क्या है, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर, 1 टेबलस्पून ज़ीरा पाउडर, 1 टेबलस्पून कुटी लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला। अब इन मसालों को ऐड करने के बाद थोड़ा सा भून लें। अब हम ऐड करेंगे इसमें 2 टेबलस्पून घी डालने के बाद आप लोग देखेंगे कढ़ाई का कलर बहुत ही अच्छा हो जाएगा और इसके टेस्ट भी इन्हेंस होगा, बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आ जाएगा। अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब इसमें जो हमारी बची हुई हरी मिर्चें और धनिया है वो ऐड कर देंगे हम इसके अंदर, और कटा हुआ अदरक भी ऐड कर देंगे। तो जी, हमारा ढाका चिकन कढ़ाई तैयार है। बहुत ही मज़े का बना था। आप लोगों ने भी ज़रूर ट्राई करना है, मुझे ज़रूर बताना है कैसा बना है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब टू माय चैनल। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह।